बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बारिशों की शिद्दत में अचानक मज़ीद इजाफ़ा। आज रात और आने वाली 48 घंटों के दौरान मगरबी नए सिलसिले से आंधी तूफ़ानी हवाएं मूसलाधार बारिशों का इम्कान। कहाँ पर इसके मुतालिक बड़ी अपडेट लेकर हाज़िर हूँ। साथ में चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और अपने शेयरों का मौसम का हाल जानने के लिए कमेंट में नाम बताएं। बहुत शुक्रिया। नाजरीन, मौसम की ताज़ा तरीन सूरत-हाल पर एक नज़र डालते हैं तो मगरबी नए सिलसिले के ज़ेर असरात की वजह से इस वक्त पेशावर, तुरखम, तंगी, मर्दान, दीर, दुरुश, चित्राल, मंदियान, कालौम, चारबाग, पाराचिनार, मकीन, इसके अलावा इस्लामाबाद, मारी, रावलपिंडी, कलरसीदान, चकवाल, पिंडी गैप, तलंगांग, जेलम, हाफजाबाद, जबकि मुजफ्फराबाद, कोटली, रवलाकोट, गड़ी दोपट्टा, गिलगित, अस्तोर, इसकरदू, चिल्लास, खुर्स्तार के मलिका इलाकों में गहरे गहरे बादलों का राज है। बाज़ मकामात पर वक्फे से बारिश का सिलसिला जारी। आने वाले चंद घंटों के दौरान बारिश की फैलाव में मज़ीद शिद्दत आएगी और मुख्तलिफ शहरों में बारिश का इम्कान है। आज रात और आने वाली 48 घंटों के दौरान इस्लामाबाद, मारी, रावलपिंडी, अटक, चकवाल, कलरसीदान, मियांवाली, मंडी बाल्दीन, सरगोदा, फैसलाबाद, जेलम, कुंदियान, इसके अलावा पाराचिनार, मकीन, मीरानी शाह, वाना, फाटा, वजीरिस्तान, बनू, टांग, दीर, सुवात, चित्राल, मंदियान, कालौम, मनसर, एबटाबाद, मालम जब्बा, पेशावर, कोहाट, मर्दान, मुजफ्फराबाद, कोटली, रवलाकोट, गिलगित, अस्तोर, इसकरदू, हज़ारा हुंजा, जबकि कोई सलेमान, बारखान, हरना, योब, खुस्तार के चंद एक दो मकामात पर तेज़ तूफ़ानी हवाओं, आंधी, गरज चमक के साथ कहीं तेज़, बाज़ मकामात पर मूसलाधार बारिश का इम्कान है। मज़ीद अपने शहरों का मौसम का हाल जानने के लिए कमेंट में नाम बताएं। बहुत शुक्रिया।